इस वक्त इस आदमी को जिंदा जलाया जा रहा है, पर सच में नहीं। आपको लग रहा होगा कि ये सीन YouTube पर दिखाए जाने वाले सबसे डेंजरस स्टंट्स में से एक है। ऐसा करने के लिए तुम्हें कितने पैसे देने पड़ेंगे? Dude, मैं मर जाऊंगा। हमने सिटी ऑफिशियल्स और एक टीम के साथ मिलकर काम किया जो सेफ्टी को लिटरली सर्टिफाई करते हैं। ये टेस्ट है जानने के लिए कि ये सेफ है या नहीं। क्या तुम ये करोगे? मैं ये स्टंट करूंगा। ये प्रोफेशनल्स किसी भी इंसान को हर एक सिचुएशन के लिए तैयार कर सकते हैं। मैंने कर दिया। चैंडलर वो ठीक है। मैंने कर दिया। चैंडलर वो ठीक सब है। ठीक तो है ना? ओके। शुरू करने से पहले ही उन्हें अंदाजा था कि फ्लेम्स कैसे बढ़ने वाली हैं और ये भी कि सबसे बुरा ये होगा कि ये छोटी सी बिल्डिंग बस 1 मिनट के लिए जलेगी, फिर हम इसे बुझा देंगे। और मुझे लगा नहीं था मैं ऐसा कहूंगा, लेकिन सेट पर जितने भी बॉयज थे उनमें से सबसे लॉजिकल वाला शायद नोलन था। जिमी को तुम्हें ये करने के लिए कितने पैसे देने पड़ेंगे? लगभग $5 लाख।